हेलो हाय फ्रेंड, दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम ये दिखाने वाले हैं कि इस ट्रैप को किस तरीके से बनाया जाता है। दोस्तों इस ट्रैप को बनाने के लिए आपको बिल्कुल ये इजी सी लकड़ी लेनी पड़ेगी और ये इस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी और ये धागा है और ये इसका ट्यूटोरियल हमने पूरे अच्छे तरीके से बताया है। आगे वीडियो में देखिए ये कैसे बनता है। बिल्कुल
ये देखिए हाथ इसने पकड़ लिया और ये खून निकालेगा उसकी। आइल